जब ताजदारे मदीना का विसाल हुआ, जब मेरे आका का जाहिरी तौर पर इंतकाल हुआ, सहाबा को इतना गम, इतना गम, इतना सदमा पहुंचा। आका का दीदार नहीं होता था, जियारत नहीं होती थी, तड़पते रहते थे, बेकरार रहते थे। और जब ये खबर लोगों तक पहुंची थी, कोई अपने घर पे था, कोई अपने खेत में काम कर रहा था, कोई कहीं सफर पे गया हुआ था, कोई खड़ा था, उसे खबर मिली आका दुनिया से जाहिरी तौर पर रुखसत हो गए। खुदा की